आपको बताएंगे इस हुकूमत की कारकर्दगी, तो मैं तलावत करता हूँ, उसके बाद इंशाल्लाह ताला इस जलसे की कार्रवाई को शुरू करते हैं। بسم اللہ الرحمن الرحیم میں سب سے پہلے اس جلسہ کے آرگنائزرز جس میں ناصر چودری میں یعقوب صاحب اور باقی تمام دوست جن کا ڈار صاحب نے ذکر بھی کیا ہے آپ سب کا بہت بہت شکریہ اور اس کے بعد ان تمام آپ دوستوں کا جو ہماری بات سننے آئے اور ایک ایسے نظریے پہ آئے جس پہ آپ یقین رکھتے ہیں کہ یہی نظریہ اس ملک کی تقدیر کو بدل سکتا ہے آپ سب کا بہت بہت شکریہ میں نے جب یہ کمپین سٹارٹ کیا تھا تو ناصر چودری کو میں نے فون کر کے ٹچ نہیں تھا کیا انہوں نے فلیکس سے میرا ٹیلی فون نمبر لیا اور انہوں نے مجھے کال کیا ہے میں ان کے جذبے کو سلام کرتا ہوں دوسری بات یہ ہے کہ جب میں نے پھر یہاں پہ ایک راؤنڈ کیا میں شاپس پہ بھی ڈور ٹو ڈور گیا اور یہاں پہ ایک باجوا صاحب تھے ان کے کوئی ٹیرس میں تھوڑی سی بیٹھک ہوئی تھی اور جو بات وہاں پہ سب سے پہلے ہوئی تھی میں نے ان سے یہ کہا تھا کہ میں کوئی یہاں پہ روایتی قسم کی تقریر نہیں کرنے آیا آپ مجھے سب سے پہلے اپنے علاقے کے مسائل بتائیں کس علاقے کے مسائل کیا ہیں تاکہ اس کے بعد میں یہ دیکھ سکوں کہ ہم اس علاقے کے لیے کیا کر سکتے ہیں اور میں کن چیزوں کا آپ لوگوں سے یہ وعدہ کر سکتا ہوں کہ یہ چیزیں انشاءاللہ میں ایم پی اے بننے کے بعد کر سکتا ہوں تو جو مین مسائل اس علاقے میں ڈسکس ہوئے اس میں سب سے پہلے مین مسئلہ سیوریج سسٹم کا ہے بارش ہو تو یہاں پہ پانی کھڑا ہو جاتا ہے اور کافی ایریاز میں نے خود دیکھے ہیں کیونکہ ان میں بارش کے دن تھے جہاں پہ پانی کھڑا تھا اور دوسری سب سے بڑی چیز وہ یہ ہے کہ جو اس شہر میں اور یا اس علاقے میں اسپیشلی جو کوڑا کرکٹ کا ڈھیر ہے وہ علاقے کے لوگ ٹی ایم اے کو خود پیسے پے کر کے اٹھواتے ہیں یہ انتہائی افسوسناک اور شرمناک بات ہے کیونکہ جو شخص میرے مخالف الیکشن لڑ رہا ہے وہ شخص پچھلی حکومت میں 5 سال ماحولیات کا مشیر رہا ہے آپ کو اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ جو شخص ماحولیات کا مشیر ہوتا ہے اس کے اختیارات ماحولیات کے وزیر جیسے ہوتے ہیں یہ اس شخص کی ذمہ داری تھی کہ پورے پنجاب کے اندر صفائی کا نظام اور آپ سب لوگوں کو وہ تمام سہولیات فراہم کرنا جس سے آپ کی زندگی اور صحت میسر نہ ہو لیکن اس شخص نے ایک بھی ایسے پروجیکٹ پہ کام نہیں کیا جس سے آپ کی زندگی بہتر ہو سکے میں نے اس شخص کے خلاف کیس بھی کیا لاہور ہائی کورٹ میں کہ یہ شخص ماحولیات کا مشیر بننے کے لائق نہیں کیونکہ جو شخص انوائرمنٹ کے سپیلنگ نہیں جانتا وہ شخص آپ کے سر پہ بیٹھ کے مشیر کیا کرے گا دیکھیں دوستو اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کہتا ہے سورہ یوسف میں کہ اے حکمرانوں اپنا مشیر اس شخص کو رکھو جو اس چیز کا علم رکھتا ہو میں نے اللہ کی اس کتاب کو حوالہ دے کر لاہور ہائی کورٹ میں کیس کیا تھا اور مجھے اس بات پہ بڑا فخر ہے کہ مجھے موقع ملا اس شخص کے خلاف اللہ کی کتاب کو استعمال کرنے کا میں آپ کو ایک چھوٹا سا واقعہ جو اس کے بہت زیادہ قریبی دوست نے مجھے بتایا وہ کہتا ہے جب یہ پہلی دفعہ ایم پی اے بنا تو یہ لاہور میں اپنے ایک دفتر میں بیٹھا تھا اور کہتا ہے جب میں اس کو ملنے گیا
तो ये बाहर जो इसका पीएन था या जो सेक्रेटरी था उसने कहा ये बिजी है अंदर, तो उसने कहा बिजी हम जैसे लोगों के साथ जिन्होंने इसको बनाया, उसने दरवाजे को ठुड्डा मारा तो अंदर तीन बंदे बैठे थे, एक ये खुद बैठा था, दरमियान में तहसीलदार सियालकोट का बैठा था और उसके साइड पे वो शुजा पाशा इसका दोस्त बैठा था। ये एक बहुत बड़ा कब्जा ग्रुप है। दोस्तों आपको इस चीज को समझना होगा कि जो लोग आपके मुल्क पे कब्जा कर रहे हैं क्या वो आपके मसाइल कल कैसे हल करेंगे। मैं इंशाल्लाह जो मेरा केस है वो अभी तक चल रहा है, मेरा इस इलेक्शन का कोई भी फैसला हो मगर मैं इंशाल्लाह आपकी कौम का जो पैसा है जो इस बंदे ने अपनी अय्याशियों में उड़ाया है वो इंशाल्लाह वो भी मैं वापस लेकर आऊंगा। देखें दोस्तों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मैं इसको एक पॉलिटिकल पार्टी नहीं कहता, मैं इसको एक ऐसा जहाद कहता हूं जो बेलौस और उन करप्ट हुक्मरानों के खिलाफ है जिन्होंने इस कौम को 65 सालों से लूटा है। आपके बच्चों का मुस्तकबिल आपके हाथों में है। मुझे मियानापुरा में लोगों ने कहा है कि हमें बच्चों के लिए स्कूल भी चाहिए। अगर ऐसे लोग जो सिर्फ अपनी फैक्ट्रियां बना सकते हैं और सिर्फ अपने बच्चों को आराम दे सकते हैं तो फिर ये आपके बच्चों का मुस्तकबिल नहीं संवार सकते। मैंने उन लोगों को इन सैलाब की कंडीशंस में देखा है जो यहां पे पानी आया हुआ था। आप यकीन करें आप उनको थोड़ी सी तादाद में पैसे या रिजक दे के या जो जखीरा दे के आप उनसे कुछ भी करवा सकते हैं। क्या यह मुसलमान की कीमत है? क्या मुसलमान को उन्होंने इस स्टेज पे छोड़ा है कि उसकी कोई कीमत ना हो? कायदे आजम से जब अंग्रेज ने कहा कि मुसलमान क्या चाहता है तो उन्होंने कहा मुसलमान कुछ नहीं चाहता, मुसलमान सिर्फ इज्जत चाहता है। क्या ये लोग आपको इज्जत दे रहे हैं? अगर आप रोटी नहीं दे सकते तो इज्जत तो दो। और दूसरी सबसे बड़ी बात जो मेरे लिए सबसे ज्यादा तकलीफ दे है, शायद आप लोग उस चीज का अंदाजा नहीं कर सकते, 90% पाकिस्तान का जो रेमिटेंस है यानी कि जो आपके अखराजात हैं वो बाहर के मुल्कों में जो आपके पाकिस्तानी भाई हैं आपके बेटे हैं वो आपको वहां से भेजते हैं। कभी आपने उनके हालात वहां पर पूछे कि वो कैसे रहते हैं? मैंने अपनी आंखों से उनकी जिंदगियां देखी हैं, मैंने उनको 9-9, 10-10 साल अपने घर वालों से दूर उन हालात में देखे हैं। जिस आदमी की उम्र 30 साल है वो 50 साल की उम्र का लगता है। क्या हमने ये पाकिस्तान अपने भाइयों अपने बेटों को बाहर भेजने के लिए बनाया था? मैं इंशाअल्लाह ताला उस पाकिस्तान पे बिलीव करता हूं कि बाहर की दुनिया के लोग यहां पे नौकरियां ढूंढने आएंगे। पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जहां पे आपको जिस समुंदर का नाम आपको इंडस रिवर कहते हैं उसको वो कश्मीर से शुरू होकर कराची तक जाता है, किसी मुल्क में ऐसा दरिया नहीं है। ये वो दरिया है जो कहने वाले कहते हैं कि पूरा बरेसगीर भी अगर इससे अपनी जमीनें जरखेज करना चाहे तो कर सकता है, मगर क्या ये दरिया हमें कबूल कर रहा है? आज उस दरिया की लहरें हमें नुकसान पहुंचा रही हैं। मैं आपको एक छोटा सा वाकया कोट करता हूं। जो दजला का दरिया था
मुसलमानों को जब एक परेशानी पेश आई तो मुसलमान हजरत उमर के पास आए, उन्होंने कहा कि अगर मुसलमान इस रात को इस दरिया से पार ना हो सके तो मुसलमान हुकूमत को बड़ा नुकसान होगा। हजरत उमर ने एक पर्ची में अल्लाह के कुछ नाम लिखे और उस दरिया में फेंक दिए और कहा, ऐ दरिया, अगर तू अल्लाह के बंदे की हुकूमत में है तो रुक जा। तो लोगों ने जो लिखते हैं और जिन्होंने वो वाकया कोट किया, उन्होंने कहा वो दरिया रुक गया। आज भी हम अपने ईमान से वो दरिया रोक सकते हैं, लेकिन जरूरत इस बात की है कि आप अपने ईमान में पुख्तगी पैदा करें। अल्लाह पे भरोसा करने का मकसद ये है कि आपको अपने कल की रोटी की फिक्र भी ना हो, आप सिर्फ इस बात की फिक्र करें कि ऐ अल्लाह तू मुझे सेहत दे। जब अल्लाह सेहत देगा तो रोटी इंशाल्लाह ताला खुद ब खुद मिलेगी। इन्होंने आपसे आपकी सेहत छीन ली है, आपसे आपका सुकून छीन लिया है, आपसे आपके बच्चों का प्यार छीन लिया है। आपको ये बातें समझ नहीं होंगी, जब मुआशरा बर्बाद होता है उसमें सबसे पहले तजलील उस मुआशरे की खवातीन की होती है। ये फैसला आपको करना है कि आप अपनी माँ बहनों बेटियों की इज्जत के लिए क्या करते हो, आपको करना है। मैं क्योंकि हिस्ट्री का भी तालिब इल्म हूं, जब चाइना ने जापान पे हमला किया तो सबसे पहले काम उन्होंने ये किया कि उन्होंने वहां पे जाके उन खवातीन की बेहुर्मती की। लेकिन जब चाइना को अल्लाह ताला ने मौका दिया जापान को फतह करने में, तो वो जापानी लिखता है कि जब मुझे पता लगा कि चाइनीज फौजें जापान में घुस चुकी हैं, तो मैंने अपनी मां को जमीन पे गिराकर उसके ऊपर इतना बड़ा पत्थर उसके सर पे मारा कि वो मर गई। और उसको क्यों मारा? क्योंकि वो उस तजलील और उस जिल्लत का शिकार ना हो सके। आजादी बड़ी मुश्किल से मिलती है और आजादी के रहनुमा और इस कौम को चलाने के रहनुमा अल्लाह ताला सदियों में एक पैदा करता है। उस रहनुमा को पहचानो। और मुझे सबसे बड़ी खुशी इस बात की है, क्योंकि ये ज़िमनी इलेक्शन मैं एक अपने ज़मीर के साथ भी चैलेंज करके लड़ रहा हूं, मुझे इस बात का बहुत खुशी है कि आप लोग हुकूमत के खिलाफ पार्टी के जलसे में आए हैं। ये इंतहाई बहादुरी का काम है। और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है, मैं आपको यह भी खुशखबरी देना चाहता हूं, ये इंशाल्लाह पाकिस्तान का और सियालकोट का वाहिद ज़िमनी इलेक्शन होगा जिसमें हुकूमत जमात के धड़े हमारी तरफ शामिल हो रहे हैं। दोस्तों, हमारा मैसेज अगर आपके घर वालों तक नहीं पहुंचा तो अब ये आप सबकी जिम्मेदारी है कि ये पैगाम तहरीक इंसाफ का, मेरा नहीं, तहरीक इंसाफ का घर घर पहुंचाओ और अपने घर वालों को इस बात से समझाओ कि पाकिस्तान की बेहतरी एक ईमानदार इंसान के हाथ में होनी चाहिए। क्योंकि अल्लाह ताला भी कुरान मजीद में यही कहता है कि मैं कभी किसी कौम की हालत नहीं बदलूंगा जब तक वो कौम अपनी हालत खुद बदलना ना चाहे। दोस्तों, मैं आखिर में आपको एक छोटा सा यही कुरान का वाक्य है कि जब हजरत मूसा की कौम को खौफ हुआ अपनी इर्द गिर्द कौमों से, तो उनका भी ईमान काफी कमजोर हो चुका था। तो जो कुरान के अल्फाज थे उसमें हजरत मूसा ने अपनी कौम से कहा कि घबराओ नहीं, हो सकता है कि अल्लाह तुम्हें कामयाबी दे दे और फिर वो देखे कि तुम क्या करते हो।
तो इंशाल्लाह 22 अगस्त की इंशाल्लाह ताला मुझे कोई फिक्र नहीं, क्योंकि 22 अगस्त को इंशाल्लाह जो प्यार इमरान खान के लिए लोगों के दिलों में है वो जरूर निकलेंगे और इंशाल्लाह फैसला अल्लाह ताला के हाथ में है। अगर अल्लाह ताला ने ये इज्जत हमें दी तो मेरा इंशाल्लाह आपसे दो वादे हैं। पहला वादा ये है कि पब्लिक का एक पैसा भी चोरी होने में आपको मेरे से कभी शिकायत नहीं होगी, और दूसरी बात जो सबसे अहम है, मैं इंशाल्लाह अपनी पूरी कोशिश करूंगा कि आपको इस सिस्टम के आगे झुकना ना पड़े। आखिर में मेरे दोस्तों, 3 या 4 दिन इलेक्शन में हैं, अपने अल्लाह से इस कौम के लिए रहम मांगे। इंशाल्लाह आप देखेंगे कि 22 अगस्त को लोग जोक दर जोक बाहर निकलेंगे। बस अपने रब को खुश कर दो, अल्लाह तुम्हें खुश कर देगा। शुक्रिया बहुत बहुत।